ભોલે અને જય સોમનાથના સમગ્ર મંદિરના કબાટ દરરોજ પાંચ ને ત્રીસ કલાકે ભક્તો માટે છે ત્યારે સોમવાર અને તહેવારના દિવસોમાં મંદિર ચાર વાગે ભક્તો માટે છે અને દસ વાગ્યા સુધી ખુલ્લું રહેશે વહેલી સવારે પ્રાત વિશેષ શુંગાર સાથે મહાદેવની પ્રાત પૂજાને આરતી કરવામાં આવી ત્યારબાદ સોમનાથ ટ્રસ્ટ દ્વારા ધ્વજારોહણ પણ કરવામાં આવ્યું અને સવા લાક્ષ બિલ્વ પૂજનો પણ પ્રારંભ થયો આ વર્ષે દરરોજ દસ ને ત્રીસ કલાકે પદયાત્રાનું મંદિર પરિસરમાં આયોજન કરવામાં આવે છે જે પાદ્ય મધ્યાહન સમયે મહાદેવને અર્પણ કરવામાં આવશે ત્યારબાદ મધ્યાહન શૃંગાર મધ્યાહન આરતી સંધ્યા આરતી સમયે પણ વિશેષ શૃંગાર કરવામાં આવશે પવિત્ર શ્રાવણ માસ કા જે શુભારંભ ખાસ કરકે પ્રથમ જ્યોતિર્લિંગ સોમનાથ મંદિર સુબહ મેં સાડે પાંચ બજે દર્શનાર્થીઓ કે ખોલા ગયા હૈ पूरे श्रावण मास में हर सोमवार और अमास के दिन मंदिर सुबह चार बजे दर्शन के लिए खुलेगा आज श्रावण का प्रथम मास का शुभारंभ किया है ट्रस्ट के माननीय ट्रस्टी जे डी परमार साहब और माननीय सचिव श्री योगेंद्र देसाई साहब के हाथों से आज प्रथम ध्वजारोहण महामृत्युंजय यज्ञ का प्रारंभ सवालक्ष बिलवा पूजा का आज संकल्प किया जाएगा और पूरे श्रावण मास में सवालक्ष बिलवा पूजा जो यजमानों द्वारा रजिस्टर की गई वो पूजा चलेगी खास करके आज श्रावण के प्रथम दिन ओम और पुष्प का विशेष श्रृंगार भगवान को किया गया है आज जैसे अलग अलग प्रांतों में अलग अलग श्रावण मास को माना जाता है तो जो लोग पूर्णिमा से पूर्णिमा को मानते हैं वो लोग का जो श्रावण मास है वो पंद्रह दिन पहले शुरू होता है यानी गुरु पूर्णिमा से और जो अमावस्या से अमावस्या का जो मानते हैं मंथ को उस हिसाब से आज से ये श्रावण मास शुरू हुआ है श्रावण मास की महिमा तो अखाद लिखी हुई है शास्त्रों में तो आज हमारे सोमनाथ प्रथम ज्योतिर्लिंग में आज श्रावण मास के निमित्त सबसे पहले भगवान की महापूजा ब्राह्मणों द्वारा संपन्न हुई बाद में भगवान शिव जी की सबसे पहली ध्वजारोहण सोमनाथ ट्रस्ट द्वारा किया जाएगा उसके बाद में सवा लक्ष बिल्व पत्र का पूजन शुरू होगा उसके बाद में पालखी यात्रा शुरू होगी और जो हम पाग पूजा करते हैं पाग पूजा की विशेष रूप में इस बार सोमनाथ ट्रस्ट की ओर से व्यवस्था की गई है जिसकी पालकी यात्रा की जाएगी और भक्तजनों को इसका लाभ मिलेगा साथ ही साथ में महामृत्युंजय यज्ञ विश्व कल्याण के लिए और प्राणी मात्र के कल्याण के लिए महामृत्युंजय यज्ञ का आरंभ होगा जो पूर्ण मास तक चलता रहेगा और सबसे बड़ी बात के छोटे से दान देके भक्तजन उसमें सम्मिलित हो सकते हैं उसमें भाग ले सकते हैं और अपने परिवार का कल्याण कर सकते हैं आज विशेष श्रृंगार क्या होगा पूरे माह में विशेष श्रृंगार क्या आयोजन जिस तरह से श्रावण मास में अलग अलग रूप से हमारा एक भगवान सोमनाथ जी की कृपा से प्रत्येक दिन का अपना श्रृंगार निश्चित होता है उसी हिसाब से आज पहले दिन भगवान का ओम स्वरूप क्योंकि भगवान शिव जो है वो प्रणव रूप में सबसे पहले परब्रह्म जो है वो ओम स्वरूप है और भगवान शिव का आज सबसे पहला श्रृंगार जो है वो ओम से शुरू होगा और ऐसे प्रतिदिन अलग अलग बिल्वपत्र श्रृंगार रुद्राक्ष श्रृंगार ऐसे बहुत सारे प्रकार के श्रृंगार निश्चित है जो आप सब भक्तों के लिए दर्शन के लिए भगवान सोमनाथ जी की कृपा से सबको प्राप्त होंगे नाम आनंद आयो कोई गर, कोई भीड़ नहीं કોઈ જગ્યા દુખી નહી બહુ દર્શન થા ટ્રેસ બહુ સારો છે સોમનાથ મંદિર આવીને નેર કરે બધા ઉપર કોઈ લાઈન માં નથી ઉભો પડો સામેથી આયા વિલતરવાળા સામે નીલતર સે માજી બેસો કોઈ જાત નો ખાય નહી નઈ કોઈ જાત ના નહી પૈસા નહી સામે આયા હાલો માજી આમાં બેસો સામે તમારો માં ગાડી પડી છે માં બેસી જાવ બધા ને એમ કહી કે બધા ને આવી રીતે આ બેસજો ને આવી રીતે બધા ને બોલજો હમ પ્રયાगराज સે આયે હૈ सोमनाथ जी का दर्शन करने के लिए बड़े इच्छुक थे और बहुत दिनों से हम लोगों की अभिलाषा भी थी तो आज सोमनाथ जी ने हम लोगों की मनोकामना पूर्ण की है और यहाँ की व्यवस्था बहुत ही प्रिय है माननीय नरेंद्र मोदी के देख रेख यह बहुत ही भव्य स्थान सुशोभित हो रहा है सबके लिए उत्तम व्यवस्था है इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है जल्द से जल्द मतलब दर्शन हो रहा है यहाँ की व्यवस्था बहुत बढ़िया है ખૂબ જ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યૂઝ ઓટી પ્લેટફોર્મ અને સિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ